नंबर 1 बकरी की आंखें 360 डिग्री तक देखने की क्षमता रखती हैं। नंबर 2 कुत्ते की आंखें इंसान की आंखों से 5 गुना अधिक तेज होती हैं। नंबर 3 एक वयस्क हाथी के दांत का वजन 9 पाउंड तक हो सकता है। नंबर 4 गाय खड्डी होकर भी सो सकती है। नंबर 5 बिल्लियों का प्रत्येक कान में 32 मांसपेशियां पाई जाती हैं। नंबर 6 मेढक बिना पलकें झपकाए कुछ निगल नहीं सकते। नंबर 7 हाथी के लिंग का वजन लगभग 60 किलो तक हो सकता है। नंबर 8 गिलहरियों में लाल रंग को देखने की क्षमता नहीं होती है। नंबर 9 मगरमच्छ अपनी जीभ को बाहर नहीं निकाल सकता। नंबर 10 एक तितली की 12,000 ओंठें होती है।